in Pakistan, or in Afghanistan, with the name of Calibrated. And this was done in early part of 2009, and we also received an award from Nokia for application development faster along with the PTA. So, you know, just to share my information on the topic of today, how the Android market and the low-end headsets can, you know, face those in Pakistan. Since we are developing mobile applications and we have developed a few applications, मेरा ताल्लुक कुछ एफएमसीजी और टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर से भी रहा है. तो आई कुड रिकॉल माय करियर व्हेन आई वाज एट यूनिलीवर. तो वहाँ पे एचएसटीज होते हैं, हैंड एंड टर्मिनल्स, जो कि सेल्समैन लोगों के पास होते हैं. जो जो लोग दुकानों पे जा रहे होते हैं वो 40,000 से 65,000 रुपये की डिवाइस होती है, और उसके अंदर सेल्समैन जाके सारी इन्फॉर्मेशन पुट इन कर रहे होते हैं. शाम को ऑफिस में आते हैं, सिंक करते हैं जगह केबल के साथ, और सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो कंप्यूटर में चली जाती है, लाइव चली जाती है. वी हैव डेवलप्ड द सेम एप्लीकेशन, same sales management application that can work on these 2000 headsets. So basically, you know, reinforcing to the small and medium organization that they cannot afford HST or start se paisa to dar pega, wo bhi sales man ko dete wo market mein kama ke aate. So we have done exactly the same thing and we have developed the same application for these 2000 headsets. So I think from now on, there are a lot of companies in Pakistan who are not very rich and they can also afford these type of solutions. तो बेसिकली जो आप बात कर रहे थे कि ये 2000 या 4000 रुपये हैंडसेट है, मुझे सिर्फ इसके अंदर ये है कि इसके अंदर जो स्टैंडर्ड्स हैं वो जो है वो बहुत बड़ा इशू है. मतलब हम जो एप्लीकेशन डेवलप करते हैं, हमें नोकिया का पता है कि उसका एक स्टैंडर्ड प्लेटफॉर्म होता है, एंड्रॉइड का पता है स्टैंडर्ड प्लेटफॉर्म होता है, आईफोन का पता है, बाटा का पता है. सो लेकिन जब हम चाइना के हम फोन की बात करते हैं तो हमें इसका स्टैंडर्ड ही पता होता है, उसमें लिखा सब कुछ होता है. मतलब दुनिया भर की चीज़ें होती हैं, डबल सिम कार्ड आपके बट आई डोंट नो द स्टैंडर्ड, इफ द स्टैंडर्ड विल स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड एंड्रॉइड, बट उसके अंदर ब्लूटूथ जो होता है वो, मतलब एक जो स्टैंडर्ड ब्लूटूथ होता है वो यहाँ से लेके शायद वहाँ तक काम करेगा, बट व्हेन यू टॉक अबाउट द चाइनीज फोन वो शायद यहाँ से लेके यहाँ तक बार बार कोशिश कर रहे हैं आते हैं. सो आई थिंक द हैंडसेट्स एंड द चाइनीज हैंडसेट शुड प्ले इट्स रोल, बट आई थिंक इफ something can be, information can be exchanged with them, that effective thing is, don't, you know, deliver too many things in one headset, lekin jo bhi uske andar ho wo achhi quality ka ho, so I think wo is a partner, is a perfect thing. So I think jo aap log ke jo initiative hai, I really appreciate, because I myself is an entrepreneur and in last 3 years I have not come across, you know, events like this. So jab main jab naya naya to wo mujhe bilkul nahi pata tha, there was no guide at all in the market. So I really appreciate that the initiative that you have taken, and you are inviting a lot of youngsters, a lot of senior people of the industry, and they I wish them all best of luck. Yeah, inshallah taala this will go. Thank you so much. I really hope that you will be our regular and bring along some of your staff as well. That's just a learning experience for everyone. Thank you so much. If anybody has any questions, because then I would like to conclude, there's another meeting supposed to be held over here. But if anybody has any questions, say, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को यहाँ आने का. जो भी लोग हैं उनसे गुजारिश है कि ये सारा का सारा वीडियो कॉन्टेंट विल बी अवेलेबल ऑन आवर फेसबुक पेज एंड यूट्यूब के चैनल के ऊपर. आप उसको सर्च कर सकेंगे मोबाइल मंडे कराची लेके, आप उसको सर्च कर सकते हैं, तो पुरानी और करंट इवेंट्स आ जाएंगे. इसमें हम मोन्टाज भी डालते हैं और फुल लेंथ भी डालते हैं, तो एक्सट्रैक्ट्स भी डालते हैं. और आप लोग अगर फेसबुक पे मोहसिन सिद्दीक को ऐड कर लें एंड मसूद अकबर को ऐड करें, तो आपके जो जो इंटरव्यूज़ या आपने चैनल बातें की थी वो आपको टैग कर देंगे. सो दैट वुड बी यूजफुल फॉर यू इन द फ्यूचर ऑल्सो. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों के आने का. प्लीज़ अपने कार्ड्स एक दूसरे से एक्सचेंज कर लें, मेरे कार्ड्स आर अवेलेबल अगेन विद मोहसिन एंड मसूद साहब. जिस जिसको चाहिए प्लीज़ अपने कार्ड जरूर दे जाइए, ताकि देखिए ई मेल द लिंक्स ऑफ द प्रोसीडिंग्स फॉर टुडे, और आपको दूसरों के साथ शेयर भी करें. अगर आपको अच्छा लगा तो दूसरों को भी बताएँ. इसका मकसद ये होता है कि हम अपने ऑफिस में बहुत बिजी होते हैं अक्सर और बेशतर, और हमें दूसरों से मिलने का मौका नहीं, बिल्कुल लाइक माइंडेड लोगों का. तो इसका असल मकसद जो होता है वो नेटवर्किंग होता है, कि हम एक दूसरे से जब मिलते हैं. आज से मैं पहली दफ़ा आपसे मिला, पहली दफ़ा पता चला कि आप न्यू ऑलरेडी काम कर चुके हैं, इवन दो वी न्यू ईच अदर, वी डिडंट एक्चुअली नो ईच अदर.
सो इट हेल्प्स एक एक सोशल वैल्यू क्रिएट करने के लिए हम ये इवेंट करते हैं, नॉट और लर्निंग्स हासिल करने के लिए करते हैं। तो उम्मीद है कि आपको उसके आने से फ़ायदा हुआ होगा और अगली दफ़ा आने की कोशिश करेंगे और दूसरा मुझे साथ आएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू।